नगर के माली बाखल एवं भीमा खेड़ा में आयोजित श्रीमद् भागवत कथा के पावन आयोजन में समाजसेवी विजय सिंह गौतम ने पहुंचकर धर्म लाभ प्राप्त किया। इस अवसर पर उन्होंने व्यासपीठ का विधिवत पूजन अर्चन कर भागवताचार्य का आशीर्वाद लिया। आयोजन समिति द्वारा समाजसेवी गौतम का साफा व पुष्पमालाओं से भव्य स्वागत हुआ। उन्होंने माली बाखल में 5,000 रुपए व भीमा खेड़ा में पंचमुखी हनुमान मंदिर के कथा आयोजन हेतु 11,000 रुपए की भेंट अर्पित की। इस अवसर पर ने कहा, धार्मिक आयोजनों से ही हमारी सनातन परंपरा पुष्पित व पल्लवित होती है। ऐसे आयोजनों से समाज में आध्यात्मिक चेतना जागृत होती है, धर्म की पताका सदैव लहराती रहती है। उन्होंने आगे कहा कि वे भविष्य में भी धार्मिक, सांस्कृतिक एवं समाज सेवा के कार्य में तन मन धन से योगदान देते रहेंगे। इस श्रीमद् भागवत कथा महोत्सव में बड़ी संख्या में श्रद्धालु उपस्थित रहे, भक्तिभाव से कथा का श्रवण कर धर्म लाभ कमाया। तो मेरे पत्रकार भाई हैं, बेटे हैं, इनको धन्यवाद दूंगी कि ये कोई भी छोटा सा प्रोग्राम होता है तो बड़ा बनवा देते हैं, तो इसलिए मैं सबसे पहले धन्यवाद इनको दूंगी। और गौतम भाई साहब से भी मिलाने का सहयोग अपने पकाना जी का था। भागवत कथा कब से शुरू हो और कब समापन होगा इसका? भागवत गीता हमारी चालू हुई 28 तारीख से। इटावा वाले शर्मा जी ने आज कथा का हम लोगों को 7 दिन तक अपने मुखारबिंद से हम लोगों को भगवत ज्ञान प्रदान किया है और आज मैं इनके बीच में आया हूं। आज मेरी ओर से मैंने 11,000 रुपये की राशि हमारी बहन को दी है। व्यवस्थाएं करनी रहती हैं और कल कन्या भोज भी है, तो निश्चित रूप से सब खर्च चलता रहता है निश्चित रूप से। और भगवान से प्रार्थना करता हूं कि लोकेश बल्डिया जी का परिवार और हमारी धापू बहन बल्डिया का परिवार निरंतर ऐसे ही काम करता रहे। हाँ, मुरली भाई हमारे बीच में, मुरली भाई ये हमारी कमेटी के चेयरमैन बना रखे हैं दीदी ने इनको, समिति की हमारी ये जो सेवा समिति है इसके मुरली भाई का भी बहुत सहयोग है। मुरली भाई ने पूरे 7 दिन तक अपने घर पे एक जरा सा काम नहीं किया, पूरा दिन और पूरा समय इन्होंने यहाँ पर दिया, दीदी के साथ कंधे से कंधा मिला के काम किया। ऐसे मुरली जी को भी मैं प्रणाम करता हूँ, लोकेश जी को भी और हमारी बहन को भी मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, धन्यवाद देना चाहता हूँ। निरंतर दीदी आप ऐसा ही काम करती रहें, हम सब लोग आपके साथ में हैं, कभी घबराना मत। पूरा हमारा परिवार आपके परिवार के साथ है, भीमा खेड़ा के साथ है। जब भी आपको आवश्यकता लगे आधी रात को 12 बजे भी आप फोन करेंगी तो मैं आपकी सेवा में तत्पर रहूँगा।